है, हीरा कार्बन है। हीरा कैसे बन गया, डायमंड कैसे बन गया? प्रेशर को सहते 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 अल्लाह ने उसे हीरा बना दिया। अगर तुम हीरा बनना चाहते हो, महबूब बनना चाहते हो, तो गुस्सा पीना सीखो, ज़बान पे काबू पाना सीखो। अपनी ज़बान के ऊपर अल्लाह ने 2 दरवाजे लगाए, बंद करना, 32 ताले हैं, इनको बंद करना सीखो अल्लाह के वास्ते। अगर जिंदगियों में खुशी लाना चाहते हो तो बर्दाश्त करना सीखो। अगर उस जिंदगी को बर्बाद करना है तो जबान खोल दो। जिसकी जबान खुल गई उसका दीन गया, जिसकी जबान हाथ